हेलो दोस्तों। आज हम आपके सामने ली कफ लोजेंजिस टैबलेट के बारे में बताएंगे। यह लीफोर्ड कंपनी द्वारा बनाई जाती है। इसका एमआरपी 35 रुपये देखने को मिलेगा। यह किसी भी मेडिकल स्टोर पर आसानी से मिल जाएगी। इस टैबलेट का उपयोग सर्दी जुकाम खांसी व गले में दर्द होने पर किया जाता है। इस टैबलेट को 1 से 3 घंटे के बाद लेना होता है।